तो आज फिर हम आ गए हैं एक और नई डिश लेकर आपके लिए। आज हम बनाने वाले हैं दाल, मसूर की साबुत दाल। आप देख सकते हैं मेरे पास दाल है, तो आज हम इसको बनाने वाले हैं। बिल्कुल वेजिटेरियन हम खाने वाले हैं आज। तो ये हमारे पास दाल है, आप देख सकते हैं। ऑलरेडी अदरक एंड लहसुन का पेस्ट मैंने बना लिया है। ये मेरे पास अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो पहले ही मैंने इसको एक छोटा पीस लहसुन और एक छोटा सा अदरक लेकर मैंने इसको पेस्ट बना लिया इसमें। तो ये फ्रेश चीजें आप डालिए, जब भी आप कुछ बनाए ना तो फ्रेश डालेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि जो स्मेल फ्रेश में आती है ना, जो अच्छी खुशबू आपको आएगी अदरक की, लहसुन की, वो आपको जो है पेस्ट जो आपके पास रखा हुआ पहले से उसमें नहीं आएगी। तो हमेशा कोशिश कीजिए कि आप, थोड़ा टाइम लगता है इन सब चीजों को, लेकिन अच्छा खाना खाना चाहते हैं तो हमेशा नई फ्रेश चीजें आप रखिए। तो मेरे पास एक छोटा प्याज है, ये मैं इसको काट लूंगा छोटा सा। और ये टमाटर है, एक 4-5 हरी मिर्च है। और ये है मेरे पास पुदीना। धनिया हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम इस्तेमाल करेंगे पुदीना। इसको छोड़ दीजिए, ये सिर्फ सैलेड के लिए है, ये हमने ऐसे ही रखा हुआ है। तो हम सिर्फ उसको सैलेड बनाने के लिए काटेंगे। उसका दाल से कुछ लेना देना नहीं है, उसको आप छोड़ दीजिए। तो सबसे पहले हम काट लेते हैं प्याज। तो प्याज मैंने काट ली है। अब मेरे पास है टमाटर, इसको भी मैं इसी तरह से छोटा छोटा उसको काट लेता हूँ। टमाटर मैंने काट लिया है। अब मैं मेरे पास जो 4-5 हरी मिर्च है उनको भी छोटा छोटा काट लिया। मैंने काट लिए बारीक बारीक, इसको आप इधर रख दीजिए। दाल हम बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे, बहुत ही अच्छा होगा। आपको अगर बनाना है तो ये वीडियो हमारा शुरू से आखिर तक जरूर देखिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो। और आपको कोई स्पेसिफिक वीडियो आपको आप चाहते हैं कि इस पर मैं इस रेसिपी का वीडियो बनाऊं, तो वो भी मैं बनाऊंगा। जरूर कमेंट करके हमें बताएं और लाइक और सब्सक्राइब करें और एंड तक देखिए। तो मेरे पास पुदीना है, इसको मैं अच्छे से साफ कर लूंगा। तो ये पुदीना मैं साफ कर लेता हूँ। तो पुदीना भी मैंने साफ कर लिया। अभी मेरे पास सारी चीजें रेडी हैं, और जो धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर जो भी मुझे चाहिए वो मेरे पास किचन में है। तो मैं अब हम किचन में जाएंगे और जाके वहां पर इसको बनाना शुरू करेंगे। तो चलिए आप नाप कर 2 चम्मच कम से कम आप तेल डाल दीजिए। 2 चम्मच से कम ना डालें, ज्यादा आप डाल सकते हैं। ये मैंने 1 चम्मच लिया और ये मैंने 2 चम्मच इसमें तेल डाल दिया। इसको हल्का सा गर्म होने दें। जब ये गर्म हो जाए हल्का सा, तो उसके बाद इसमें प्याज डाल दीजिए। जो आपके पास प्याज है, ये प्याज आप इसमें डाल दीजिए और इसको हल्का सा फ्राई कर लें। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बहुत लाइट ब्राउन आपको फ्राई करना है। ये आप देख सकते हैं, ये मेरे हाथ में शाही जीरा, ये मैं डाल देता हूँ इसमें। मैंने शाही जीरा इसमें डाल दिया। ऑनियन हमारा हो गया बिल्कुल लाइट ब्राउन, इससे ज़्यादा नहीं। जल्दी से हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। टमाटर मैंने इसमें डाल दिया। आँच को हल्की कर दीजिए और इसमें आप डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अभी अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप इसमें डाल दीजिए। का पेस्ट हमारे पास है, मैं इसमें डाल देता हूँ। चम्मच आप मिर्च डाल दीजिए, मिर्च पाउडर 1 चम्मच। ये बहुत तेज़ मिर्च नहीं है, तो इसलिए आप देख लीजिए। अगर तेज़ मिर्च है तो आप कम डालिए। तो ये लाइट मिर्च है, बहुत तेज़ वाली मिर्च नहीं है, इसलिए मैंने 1 चम्मच इसमें डाली है। और मेरे पास जो 4-5 हरी मिर्च थी वो मुझे डालनी है, तो मैंने इसमें बस। धनिया पाउडर आप डाल दीजिए तकरीबन 2 चम्मच। 2 चम्मच मैंने धनिया पाउडर इसमें डाल दीजिए और इसको आप अच्छे से भून लीजिए। हमारी आज की रेसिपी इसमें मैंने हल्दी बिल्कुल नहीं डाली, मैंने सिर्फ धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर को मैंने डाला है। देखिए आप, तेल बिल्कुल हमारा अलग हो रहा है, उसको अच्छे से भून गया है। तो हम इसको अच्छे से भून लिया। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो मेरे पास ऑयल है, जो ऊपर जो ऑयल है सिर्फ ऑयल, थोड़ा बहुत मसाला भी अगर आ जाए तो वो आप थोड़ा अलग निकाल लीजिए। उसका हम क्या करेंगे वो आपको बताएंगे। हम जो रेसिपी आप बनाते रहिए, उसके बाद हम बताएंगे कि उस मसाले का हमें क्या करना है। तो इसमें से मैं थोड़ा सा मसाला निकाल लेता हूँ।
ऑयल मैंने निकाल लिया, थोड़ा सा मसाला भी आ गया, कोई बात नहीं है। तो मैंने ये ऑयल क्यों निकाला उसका ग्रेवी का, ये मैं आपको बिल्कुल लास्ट में बताऊंगा। जब इसका हम इस्तेमाल करेंगे तो क्यों हमने निकाला आपको पता चल जाएगा, कैसे हमने ऑयल डालकर उसमें क्यों निकाल लिया। ये बिल्कुल अलग रेसिपी है, आप इस रेसिपी से बनाइए, इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी दाल बहुत अच्छी बनने वाली है, बिल्कुल कौरमा स्टाइल की दाल बनेगी आपकी। इसमें गरम मसाला मैं डालूंगा, लेकिन वो मैं बाद में डालूंगा। अब मैं इसमें दाल डाल दूँ। दाल मैंने धोकर पानी निकाल लिया, उसमें अच्छे से उसको धो दिया, ठीक है। मैंने उसको तकरीबन 40-45 मिनट भिगो के रखा। वो देखिए ऑलरेडी इतनी मोटी मोटी हो गई है, आप देख सकते हैं। अब इसको इसमें डाल दीजिए आप दाल को, और इसमें आप पानी डाल दीजिए। कितना पानी डाला, ये 250 ग्राम दाल है हमारी, तो ये दाल से आप कम से कम, बर्तन के ऊपर भी डिपेंड करता है कितना डालना है, लेकिन इसमें आप डाल दीजिए तकरीबन 4 से 5 गिलास पानी। ज़्यादा हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें हम सीटी लगाकर इसको पकाएंगे। दाल में मैंने पानी डाल दिया, आप देख सकते हैं। अब इसको आप अच्छे से पका लीजिए। दाल को कुकर आप बंद, जो उसका ढक्कन है वो बंद कर देंगे। उससे पहले अब नमक जो आपके पास है, अब नमक आप डाल लीजिए जितना आपका स्वाद है, तकरीबन 1 चम्मच इतने में। तो मैंने नमक डाल दिया। मिर्च भी मैंने इसमें डाल दी, तो ये मिर्च मैंने इसमें डाल दी, नमक मैंने इसमें डाल दिया, और इसको आप अच्छे से चलाकर चम्मच, इसको आप अच्छे से इसको बंद कर दीजिए कुकर को। तो ये हम कुकर बंद कर लेते हैं। ये कुकर हमारा अच्छे से बंद हो गया है, और इसको लो फ्लेम पर ही रखिए और 3 से 4 सीटी लगाइए। और 3 से 4 सीटी लगाने के बाद उसको खोलकर देख लीजिए, दाल आपकी तैयार हो जाएगी। बिल्कुल तड़का लगाने की जरूरत उसको नहीं है, वो हम बताएंगे कि हमें क्या करना है। हमने ऑलरेडी ऑयल रखा हुआ है, तो इसको आप 3 से 4 सीटी लगाने के बाद हम इसको हटा दिया है। दाल हमारी बिल्कुल रेडी है। अब मुझे क्या करना है, मैंने आपको गरम मसाला इसमें डालना है, तो थोड़ा सा गरम मसाला मैं इसमें अभी डाल दूंगा, इतना, और थोड़ा सा ले लीजिए, इतना गरम मसाला मैं इसमें, गरम मसाला पाउडर ही मैंने डाल दिया। इसमें आप डाल दीजिए जो आपके पास पुदीना, उसको मैंने काट लिया था, वो पुदीना आप इसमें डाल दीजिए। इसकी बहुत अच्छी खुशबू इसमें आएगी, इसलिए हमने इसको डाला। धनिया इसमें नहीं डालते, इसमें पुदीना डालते हैं। ये साबित दाल जो होती है मसूर की, इसको आप बंद कर दीजिए। अब आप बोलेंगे कि तेल कहाँ गया, तभी हम आपको दिखाते हैं कि तेल का हम क्या करें। ये रहा तेल जो हमने दाल से, मसाले से निकाला था शुरू में। इस तेल को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। अब देखिए, इस तेल को मैंने यहाँ पर डाल दिया। इसमें आप डाल दीजिए 3-4 कश्मीरी मिर्च, 1 चुटकी जीरा इसमें आप डाल दीजिए। पहले से जीरा हमने डाला हुआ, 1 चुटकी और जीरा इसमें मैं डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल थोड़ी ब्राउन हो गई, और इसको हम जो है, जीरा भी हमारा उसमें पक चुका है तेल में। अब इसको मैं इसमें डाल देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये हमने तेल का किया। अब इसका कलर देखिए आप, दाल का टेस्ट तो इंशाल्लाह, कोई भी चीज आप बनाएं तो टेस्ट अच्छा हो, साथ में उसका लुक भी अच्छा हो। तो ये आप देख सकते हैं किस तरह से हमारे दाल का कलर आ रहा है, और दाल बिल्कुल रेडी है, मस्त दाल। और इसको आप खा सकते हैं, रोटी से आप खा सकते हैं, और राइस से भी खा सकते हैं। हमने राइस बनाया है, और रोटी भी हमारे पास है। तो बस हमें चाहिए आपका एक सब्सक्राइब, एक लाइक। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अच्छा नहीं लगे तो जाहिर सी बात है आप लाइक भी नहीं करेंगे, सब्सक्राइब भी नहीं करेंगे। तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि आपको अच्छा क्या नहीं लगा। तो हम आज की थी हमारी रेसिपी मसूर दाल। इसको आप शाही मसूर दाल कह सकते हैं, कौरमा टाइप दाल कह सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं, हमने बिल्कुल अलग तरीके से इसको बनाया है। हमारी वीडियो को लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू वेरी मच। और इसी तरह अपना प्यार हमें देते रहिए आप लोग।